Good morning, dear friends. Once again, we'll start with the topic moving charges and magnetism. Yesterday, we have completed for Ampere circuital law and its application, and we have considered for the current carrying conductor. How is the magnetic field appears for the current carrying conductor? So let's take the overview of that. For current carrying conductor, what we observe that if this is our current carrying conductor, if this is the radius R, then outside, inside and on surface. So we have observed that when R is less than R, it is B is directly proportional to R, and then when R is greater than R, B will be inversely proportional to R. So that was the formulation, and formula was mu naught I upon 2 pi R, and that everything we learned yesterday. So today we will go with again next application of the Ampere circuital law. The next application is about solenoid. Again we will try to apply the Ampere circuital law for the solenoid. So we'll go for that. Application of Ampere's circuital law for solenoid. So suppose this is our solenoid. And then we have to find out the magnetic field due to solenoid. So we have to find out magnetic field due to solenoid. We are knowing that it will come mu naught Ni. It will come mu naught Ni. That we have already solved by using the derivation that we learned yesterday or yesterday only or day before yesterday. So what we'll do now? Now we'll do one thing. We will try to consider Amperean loop. So rectangular Amperean loop you consider. You call this to be 1, 2, 3, 4. And suppose there is a current passing through the coil like this. So beta, current is passing through the solenoid like this. Very sorry. Wait for a while. Okay. Current is passing through the solenoid like this. So if it is passing through solenoid like this, the magnetic field will be in this way. Are you getting my point? Okay. So, or you may consider that current is passing like that also. Then magnetic field will be this. So in this case, we will consider our B is in this direction. So Ampere circuital law tells that integration over closed loop B dot dl will be mu naught into I, where B is the magnetic field element, I will be total current. Now what is there? If we'll consider, if we consider B dot dl, then B dot dl will be B dl cos theta. B dot dl will come as B dl cos theta. So now we'll consider four elements or four sides. So one by one we will go to analyze. Number one, side one. Side one means, suppose if I'll
A, B, C, D. Side one is AD. So if I'll suppose, that L is here, then B is also here. Because of the current flowing through the solenoid, B will be here. So if I'll go from, so 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 4. So first I'll go 1, 1, 2, so D to A. So it is D to A. Suppose if I'll go from D to A, then I'll go from A to B, then I'll go from B to C, then I'll go from C to D. So how I'll go? I'll go from D to A to B to C to D. D to A will be my 1, A to B will be my 2, B to C will be my 3, C to D will be my 4. So this is important. This is the way in which we are moving along the loop. तो पहले वाली कंडीशन है DL जो आपका बनेगा वो B के अलॉन्ग बनेगा मीन्स DL एंड B विल बी पैरेलल. तो बेटा अगर DL एंड B पैरेलल है तो क्या मैं लिख सकता हूँ therefore B डॉट DL विल बी B DL cos 0 दैट इज B DL therefore integration B dot DL will just come B into integration DL that will be just B into L. Are you getting my point? Pahle side 1. So what will happen now? The thing will happen now is you are, so what I can write, number 1 for side DA, DL parallel B, therefore B dot DL integration or closed loop is equal to mu naught R. Okay. Abhi, if I is current per unit length implies अगर मैं I को करंट पर यूनिट लेंथ ले लेता हूँ तो क्या बन जाएगा टोटल करंट विल बी N इंटू I फॉर N इसको ऐसा बोलते हैं N टर्न्स. तो यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन बनेगा B DL का इंटीग्रेशन L विल बी म्यू नॉट I इंटू म्यू नॉट N I. And for total length L, it will become N I L. तो फिर से बोलता हूँ आपको, यहाँ पे देखो, यहाँ पे करके दिखाता हूँ आपको फिर से. Number one, I will be current per unit length for one term. So for n turns and length L, what will happen? Current will be N I L. So if I'll take for n turn and length L, if I'll consider, then I can write therefore for n turns and length L we can write BL will be mu naught N I L. L L will get cancelled and B will be mu naught N I. That will be the magnetic field due to 1. Okay. Abhi kya ban jayega mera total magnetic field nikalne ke liye side 2. Side 2 that is AB, यहाँ पे DL perpendicular to B, so B dot DL जो अपना आएगा will be 0,
साइड फोर को, फोर मतलब सी डी, हियर ऑल्सो डी एल क्रॉस बी इज डी एल डॉट बी विल बी जीरो बिकॉज दे आर परपेंडिकुलर, सो हियर जीरो आएगा. सो क्या बन जाएगा बेटा, इसको बी वन बोलते हैं, ये ड्यू टू वन, ये बी वन बन गया फॉर वन. ओके बेटा, नाउ साइड थ्री के लिए डी एल इज एंटी पैरेलल टू बी. साइड थ्री के लिए डी एल इज एंटी पैरेलल टू बी, लेकिन बट नो करंट. क्या करंट जा रहा है इस एरिया में? नहीं है, बिकॉज इट इज आउट ऑफ द लूप. आउट ऑफ द लूप, अगर ये आउट ऑफ द लूप है तो यहाँ पे भी मेरे को बी जीरो मिलेगा. तो यहाँ पे भी, सो बी टू विल बी जीरो, बी फोर विल बी जीरो, बी थ्री विल बी ऑल्सो जीरो. एंड इन दिस वे लास्टली आई विल गेट बी इज इक्वल टू, कैसे मिलेगा, टोटल बी विल बी बी वन प्लस बी टू प्लस बी थ्री प्लस बी फोर. ये बी वन मिल जाएगा म्यू नॉट एन आई प्लस जीरो प्लस जीरो प्लस जीरो. सो लास्टली टोटल मैग्नेटिक फील्ड भी मेरे को मिल जाएगा म्यू नॉट एन आई. सो दिस इज द वे इन विच वी कैन कैलकुलेट द टोटल मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू अ सोलेनॉइड. तो मैं पहले आपको एक करके दिखाता हूँ सब, ये जो मैंने दिखाया है ये अभी डेरिवेशन कैसे लिखने का. तो लिखने के लिए आपको बोर्ड को भी लगता है डेरिवेशन, तो पहले डायग्राम निकाल के लेने का ये वाला, उसमें करंट दिखाने का. आफ्टर शोइंग द करंट यू हैव टू गो विद द एम्पियर इन लूप. सो इसका मैं डेरिवेशन आपको बना के देता हूँ. स्टार्टिंग क्या करने का, स्टार्टिंग में लिखने का, फटाफट लिख दो मेरे साथ. कंसिडर अ सोलेनॉइड, इसको लेंथ एल बोलो ऑफ लेंथ एल एंड हैविंग एन टर्न्स. हो गया, पहले क्या बोलेंगे, कंसिडर सोलेनॉइड हैविंग लेंथ एल एंड एन टर्न्स. नाउ व्हाट यू हैव टू राइट, लेट आई बी द करंट पर यूनिट लेंथ. तो यूनिट लेंथ को टर्न कितना मिलेगा, एक टर्न मिलेगा. देयरफॉर टोटल करंट विल बी इक्वल टू, सॉरी टोटल करंट विल बी इक्वल टू एन आई इंटू ए. इसको इक्वेशन नंबर वन बोलो. नाउ कंसीडर एम्पेरियन लूप ए बी सी डी. तो भी इसका एक्सप्लेनेशन करने का, तो नंबर वन ए बी इनसाइड, सॉरी ए बी कैसे करेंगे, बी कैसे दिखाएंगे, ऐसे दिखाएंगे. ये बन गया मेरा बी और ये मेरा लूप बन गया. ओके, यहाँ पे क्या करेंगे, ये बी बन गया ए बी सी डी. तो ए बी के लिए क्या, फॉर ए बी डी एल पैरेलल बी, देयरफॉर इसको बोलते हैं वन टू थ्री फोर, बी वन विल बी जीरो. नेक्स्ट फॉर बी सी डी एल पैरेलल नहीं है, सॉरी ए बी के लिए परपेंडिकुलर एंटी पैरेलल टू बी बट नो करंट बिकॉज आउटसाइड द सोलेनॉइड. तो अगर करंट ही नहीं है तो आपका बी टू कितना बन जाएगा, बी टू विल बी जीरो. तो ये नंबर वन बन गया, इधर जगह नहीं इसलिए मैं छोटा छोटा बना के आपको दे रहा हूँ. फॉर सी डी, सी डी क्या बन जाएगा, अगेन डी एल परपेंडिकुलर टू बी. इसका मतलब है क्या बन जाएगा, बी
फोर जीरो बन जाएगा। और लास्टली फॉर डी ए एक ऐसा लिखना, एक दो तीन चार, फॉर डी ए डी एल इज पैरेलल टू बी, देयरफॉर हियर अप्लाई करते हैं अप्लाइंग एम्पियर्स सर्किट लॉ, क्या मिलेगा बी फोर डॉट डी एल विल बी म्यू नॉट आई, आई नहीं एन आई एल, दिस इज ये बोलेगा आपका टोटल करंट, यहाँ से मिल गया ना फ्रॉम वन, लिखते इसको आई विल कॉल इट एज फ्रॉम वन, देयरफॉर बी फोर इंटू एल विल बी म्यू नॉट एन आई एल, एल गेट कैंसल्स, देयरफॉर मेरे को क्या मिलेगा बी फोर इज इक्वल टू म्यू नॉट एन आई, देयरफॉर टोटल बी विल बी B is equal to B1 plus B2 plus B3 plus B4, तो ये जो टोटल जीरो बन जाएगा इसका म्यू नॉट एन आई, तो लास्टली मेरे को क्या मिलेगा B is equal to म्यू नॉट एन आई। तो बच्चों लास्ट लेक्चर को हमने जो पढ़ा था, वॉट एवर वी लर्न फॉर द लास्ट लेक्चर, इन दैट वी हैड टू कंसिडर, वी हैड टू कंसिडर समथिंग अबाउट द लूप, and then we took that cot theta and everything, तो क्या बन गया वो लेने के बाद हमने यही रिजल्ट निकाला था, तो whether n is the number of turn, v naught का वैल्यू कितना कितना आएगा 4π × 10⁻⁷, I will be the current per each turn per unit length, तो ये total number of turn कितना n बन जाएगा, total length l बन जाएगा, लेकिन यहाँ पे l l cancel हो गया तो l का यहाँ पे मायने नहीं रखता है, so the magnetic field will solely depend on the current passing through the conductor and number of turns of the conductor. So what we can conclude is that we can conclude here, we can conclude that therefore we can conclude that kya ban jayega for a solenoid क्या बन जाता है द मैग्नेटिक फील्ड डिपेंड्स ऑन क्या बन जाएगा नंबर एक नंबर ऑफ टर्न्स ऑफ द सोलेनोइड एंड करंट पासिंग थ्रू द सोलेनोइड नंबर ऑफ टर्न्स ऑफ सोलेनोइड नंबर वन और नंबर टू क्या मिलेगा करंट passing through the solenoid. तो अगर number of turn बढ़ाओगे यहाँ पे of course आपका क्या बन जाएगा magnetic field will also be increased. अगर number of turn घटाओगे तो आपका magnetic field घट जाएगा. Same way अगर current per unit length per unit turn आपको बढ़ाते हो मतलब total current अगर बढ़ाते हो तो भी आपका क्या हो जाएगा magnetic field will go on increasing, और अगर current if you are decreasing it then your magnetic field will go on decreasing. So that was all about the application of Ampere's circuit law for the solenoid. तो हमने सीखा बेटा we have considered the two applications. So first application we considered for our regular conductor, long straight conductor, उसके अंदर उसके surface पे और उसके बाहर कितना magnetic field बनता है वो देखा, और दूसरा देखा हमने कौन सा देखा दूसरा देखा फॉर सोलेनोइड हाउ वी कैन डिराइव द फॉर्मूला फॉर द मैग्नेटिक फील्ड बाय यूजिंग द एम्पियर सर्किट लॉ. नाउ दैट वाज ऑल अबाउट द एम्पियर सर्किट लॉ. वंस आवर दिस सिलेबस विल कंप्लीट वी विल ट्राई टू टेक सम प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशन फॉर दिस. अभी और एक बात है, क्या बात है, तो एक बात ऐसी है, ये रहा आपकी सिंगल कंडक्टर के लिए, तो सिंगल कंडक्टर के लिए मैंने क्या दिखा क्या क्या दिखाया आपको, तो अगर ये कंडक्टर है I is the current and suppose if this is the distance at which you are trying to find out the magnetic field, long बोल रहे हो तो ये कितना बनता है म्यू नॉट I अपॉन 2π, और ये इसका डिस्टेंस लिया इसको मैंने R लिया,
मतलब इसको स्प्लिट करके लिख सकते हो, b इज इक्वल टू वी नॉट अपॉन 2 पाई आई अपॉन आर। तो ये जो आपने लिखा है ये बन गया मैग्नेटिक फील्ड। तो यहाँ पे पॉइंट पे कंसिडर पॉइंट P, सो एट पॉइंट P, ओके फोर्स, फोर्स अगर देखना है अपने को तो फोर्स कैसे देखते हैं, फोर्स देखते हैं F इज इक्वल टू I इंटू एल क्रॉस B। तो इस पॉइंट पे अगर अगर मैं एक और कंडक्टर लगा दूं, इस पॉइंट पे अगर मैं एक और कंडक्टर लगाऊं जिसमें भी करंट से इसका I1 करते इसका I2 करते, तो ये कंडक्टर के लिए, ये कंडक्टर के लिए ड्यू टू दिस कंडक्टर व्हाट विल बी द फोर्स, ये हम सीख लेते हैं। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो आवर डेरिवेशन विल बी फोर्स एक्टिंग ऑन द कंडक्टर, फोर्स एक्टिंग बिटवीन टू पैरेलल कंडक्टर्स, क्या बन जाएगा अपना डेरिवेशन, बन जाएगा फोर्स बिटवीन टू पैरेलल कंडक्टर्स केप्ट एट डिस्टेंस आर। दिस विल बी माय डेरिवेशन, फोर्स बिटवीन टू पैरेलल कंडक्टर्स कैसे रखे हैं, केप्ट एट डिस्टेंस आर। तो मैं पहला डायग्राम आपको निकाल के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे अपना पहला कंडक्टर है, सपोज मैं इसको करता हूँ I1, सो I1 इज द करंट पासिंग थ्रू द कंडक्टर 1, I2 विल बी द करंट पासिंग थ्रू द अनदर, इसको बोलते हैं कंडक्टर 1, इसको बोलते हैं कंडक्टर 2, और इस डिस्टेंस को बोलते हैं R। ओके तो बेटा ये वेरी इंपॉर्टेंट है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल, इसको हरदम याद में रखने का, और इसके डिपेंडिंग ऑन दिस मेनी मेनी थिंग्स विल कम। एक और भी आता है ऐसा लूप देते हैं आपको और इसमें करंट जा रहा है तो क्या हो जाएगा, तो कभी कभी क्या होता है, एक तो वो सर्कल में कन्वर्ट होता है, आइदर श्रिंक होता है नहीं तो एक्सपांड होता है। ये आपका कॉम्पिटिटिव के लिए पॉपुलर क्वेश्चन है, क्या होता है, एक तो वो श्रिंक होता है नहीं तो एक्सपांड होता है डिपेंडिंग ऑन द डायरेक्शन ऑफ द करंट। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो वो भी हम बाद में सीखेंगे, तो पहले हम सीख लेते हैं हाउ टू फाइंड आउट द फोर्स एक्टिंग ऑन टू पैरेलल कंडक्टर। तो पहले हम क्या सीख लेते हैं, पहले फटाफट एक एक चीज नोट डाउन कर लेते हैं, आप भी आपके पास नोट डाउन करो। आई वन कंसिडर टू पैरेलल कंडक्टर्स, ये पूरा डेरिवेशन आपको दिखाता हूँ, कंसिडर टू पैरेलल कंडक्टर्स केप्ट एट डिस्टेंस आर अपार्ट। सपोज कैसे किया, कंडक्टर वन एंड कंडक्टर टू को मैंने आर डिस्टेंस पे पैरेलली उनको रखा है। सपोज the conductors are long conductors, so इधर मैं कौन सा केस अप्लाई कर सकता हूं, इनफाइनाइट का केस अप्लाई कर सकता हूं। I1 करंट थ्रू वन, सेम वे I2 विल बी करंट थ्रू टू, I1 विल बी करंट थ्रू वन and I2 will be current through 2, ये बन गया अपना। ओके तो अभी देखो, फॉर कंडक्टर 1 क्या बन जाएगा, कंडक्टर 1 ऐसा है, I1 ऐसा है, इसको 1 बोल देता हूं, तो एट ए डिस्टेंस R को
मेरा फॉर्मूला क्या होगा, म्यू नॉट अपॉन फोर पाई, हाँ म्यू नॉट अपॉन फोर पाई आई अपॉन डी, डी का मतलब इधर आएगा आर, इंटू साइन अल्फा प्लस साइन बीटा, ये तो आपको मालूम है। और लेकिन ये कंडक्टर कैसा है, लॉन्ग है, तो इसको हम कैसे बोल सकते हैं, इधर ऐसा डॉट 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 बना के इसको इनफाइनाइट बोल सकते हैं, वी कैन कंसिडर इनफाइनाइट। यहाँ पे कैसे लिखेंगे, साइन अल्फा वन साइन बीटा वन, बिकॉज अल्फा 90 बीटा विल बी 90। और करंट कैसे जा रहा है, तो पहले उसका मैग्नीट्यूड निकालते हैं, मैग्नीट्यूड कितना बन जाएगा, म्यू नॉट अपॉन फोर पाई आई अपॉन आर इंटू टू, टू ने टू को काटा तो बी कितना मिलेगा, म्यू नॉट आई अपॉन टू पाई आर। तो यही हमने एम्पियर सर्किटल लॉ यूज करके भी इसका प्रूफ अभी किया था लास्ट दिन में। तो इसका डिरेक्शन कैसे रहेगा, तो डिरेक्शन निकालने के लिए हम राइट हैंड रूल का यूज करेंगे। डिरेक्शन निकालने के लिए व्हाट वी विल डू, वी विल टेक द हेल्प ऑफ राइट हैंड रूल। तो ये अगर करंट ऐसे जा रहा है तो उसका मैग्नेटिक फील्ड कैसे जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड जाएगा अंदर। तो बी वन कितना मिलेगा मेरे को बेटा, तो बी वन बी वन बी वन आई वन आई वन आई वन, बी वन कितना मिल गया, म्यू नॉट अपॉन टू पाई आई वन अपॉन आर, ये क्या मिल गया मुझे, बी वन बराबर। नंबर टू, फॉर कंडक्टर टू, कंडक्टर टू के लिए क्या हो जाएगा, देखो कंडक्टर टू यहां पे है, आई टू इज द करंट पासिंग थ्रू द कंडक्टर, और यहां पे अपन को आर इतने डिस्टेंस पे करना है, सेम हो जाएगा, सेम सेम। तो डायरेक्टली क्या मैं लिख सकता हूं, बी टू विल बी वी नॉट अपॉन टू पाई आई अपॉन आर। डिरेक्शन कैसे जाएगा बेटा, अब यहां पे अगर करंट ऐसे जा रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड इस डिरेक्शन पे कैसे आएगा, मैंने मैग्नेटिक फील्ड कमिंग आउट आएगा। तो बी टू यहां पे कैसे मिलेगा अपन को, बी टू विल बी कमिंग आउट, समझ गए। तो फॉर कंडक्टर वन, नाउ लिसन केयरफुली, फॉर कंडक्टर वन वी विल कंसिडर द मैग्नेटिक फील्ड क्रिएटेड बाय कंडक्टर टू विच विल बी कमिंग आउट, एंड फॉर कंडक्टर टू वी विल कंसिडर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएटेड बाय कंडक्टर वन विच विल बी गोइंग इन। आर यू गेटिंग माय पॉइंट, तो ये भी हम लिख के रखते हैं, क्या लिखेंगे, फॉर कंडक्टर वन वी विल कंसिडर, क्या कंसिडर करेंगे, मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू टू, बी टू, बी टू कैसे है, बी टू कैसे है कमिंग आउट, और कंडक्टर टू के लिए, फॉर कंडक्टर टू के लिए क्या लिखेंगे, वी विल कंसिडर मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू वन दैट इज बी वन विच विल बी गोइंग इन। बोथ बी वन एंड बी टू मैग्नीट्यूड कितना आएगा, इक्वल्स यू नॉट अपॉन टू पाई आई अपॉन आर। तो दोनों का मैग्नीट्यूड कितना आएगा, म्यू नॉट अपॉन टू पाई आई अपॉन आर, लेकिन बी वन जाएगा अंदर जो मैं ले लूंगा आई टू के लिए, और बी टू जाएगा बाहर जो मैं लूंगा आई वन के लिए। ओके ये हो गया, इसको नोट डाउन करो, प्लीज गेट इट नोटेड डाउन। ओके इसके बाद में क्या आता है, देखो हो गया आपका नोट डाउन करके, तो अभी मैं सबको, इन सबको मैं
ब्रश आउट कर दो, ओके इसको ही रखता हूँ खाली। तो क्या हो जाएगा बेटा अभी देखो, जस्ट वी विल सी व्हाट विल हैपन नाउ। Now the thing will happen is that thing will happen which will be that force on 1 due to 2 okay F is equal to F1 बोलते हैं ऑन वन बाई टू, इसको क्या बोलेंगे ऑन वन बाई टू। इंपॉर्टेंट विल बी क्या बन जाएगा, इसमें करंट कितना जा रहा है आई वन इंटू एल वन क्रॉस बी टू। बी टू कैसा है देखो, अभी आई कैसे जा रहा है, आई ऊपर जा रहा है, I ऊपर जा रहे हैं, मतलब L भी कैसे लिख सकते हैं L, और B2 कैसे हैं कमिंग आउट। तो L क्रॉस B कैसे आएगा, L से B तो यहाँ पे है, तो L से मैं ऐसे गया तो मेरा फोर्स कैसे लगेगा टूवर्ड्स, सो डिरेक्शन ऑफ फोर्स कैसे बनेगा, डिरेक्शन ऑफ F1 टूवर्ड्स राइट। तो मतलब ये फोर्स कैसे बन जाएगा अभी एफ वन ऑन वन बाय टू, बन गया। मैग्नीट्यूड कितना, मैग्नीट्यूड बाद में निकलते हैं, पहले डिरेक्शन लिख लेते हैं। ये बन गया फोर्स ऑन वन बाय टू, अभी लिखते हैं फोर्स ऑन टू बाय और ड्यू टू वन। ये कैसा बन जाएगा एफ टू, इसको क्या लिखेंगे एफ टू ऑन टू बाय वन विल बी इक्वल टू आई टू इंटू एल टू क्रॉस बी वन, बन गया। ये कैसा बनेगा, यहाँ पे भी आई है, ये आई वन था, यहाँ पे R2 बन जाएगा, ओके यहाँ पे भी L ऐसे ही आएगा आपका, लेकिन आपका B कैसे है अंदर है, तो अभी L क्रॉस B अभी ऐसे ले लेंगे, तो डिरेक्शन ऑफ F2 टूवर्ड्स कैसे आएगा लेफ्ट आएगा। तो मैं क्या मैं दिखा सकता हूँ, शैल आई शो दैट टू बी लाइक दैट F2, तो ये मेरा बन गया F1, ये बन गया मेरा F2, तो क्या बन गया, सो नाउ मैग्नीट्यूड ऑफ F1, F1 कितना मिल जाएगा, F1 कितना मिल जाएगा I1 into L क्रॉस B, L क्रॉस B2, तो L1 तो L ही बन जाएगा, और एंगल कितना है, यहाँ पे थीटा ले लेंगे 90, यहाँ पे भी थीटा ले लेंगे 90, तो क्या बन जाएगा L इंटू बी टू इंटू साइन 90। तो F1 कितना बन जाएगा बेटा I1 L, B2 कितना है, B2 का मैंने वैल्यू आपको दिया था म्यू नॉट अपॉन टू पाई इसका I2 अपॉन R, बन गया I2 अपॉन R। तो पूरा F1 कितना मिल गया V नॉट अपॉन टू पाई I1 I2 अपॉन R इंटू L, एंड फोर्स पर यूनिट लेंथ अगर निकाला आपने तो कितना आएगा, फोर्स पर यूनिट लेंथ F1 कितना आएगा V नॉट अपॉन टू पाई I1 I2 अपॉन R। सिमिलरली फॉर F2 कितना आएगा V नॉट अपॉन टू पाई I1 I2 अपॉन R। तो बेटा दिस इज कॉल्ड एज
द फोर्स बिटवीन टू पैरेलल कंडक्टर्स. अभी आप इधर आपने क्या देखा, तो इधर आपने देखा अगर दो कंडक्टर पैरेलल है, आर इतना डिस्टेंस है, तो फोर्स पर यूनिट लेंथ अट्रैक्टिव बन जाएगा अगर इफ द करंट्स आर गोइंग इन द सेम डायरेक्शन. सो प्लीज गेट इट नोटेड डाउन. नेक्स्ट वी विल गो फॉर द केसेस एंड आफ्टर दैट वी विल गो फॉर वन मोर आर्टिकल दैट इज कॉल्ड एज द टोरॉइड एंड लास्ट वी विल कंप्लीट विद साइक्लोट्रॉन. सो टुडे वी विल कंप्लीट दिस ऑल दिस केसेस अबाउट द फोर्स. आफ्टर यू कंप्लीट दिस वी विल कंप्लीट द केसेस ऑफ फोर्स टुडे ओनली एंड नेक्स्ट वी विल कंप्लीट द केसेस फॉर नॉट केसेस कंप्लीट द साइक्लोट्रॉन एंड टोरॉइड. टोरॉइड में लास्ट ले लूंगा क्योंकि टोरॉइड के डेरिवेशन का आपको ख्याल रखना है, वो आपको बोर्ड में आने वाला है 100%. सो दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, 100% इट कम्स. ये मैंने सिंपल करके आपको बताया है, कहीं पे भी इतना सिंपल कोई नहीं देगा, खाली दो तीन लाइन में आपको पूरा डेरिवेशन बता देंगे. तो दिस इज अवर ब्रांड डेरिवेशन, अपना है, अपन ने बनाया है. इसको अपने नोटबुक में ठीक से कॉपी करो, नोट डाउन करो, उसके बाद हम देखेंगे अगले वाला इसका जो होता है डिफरेंट डिफरेंट केसेस. अगर करंट एक जगह ऐसा है, एक जगह नीचे, दो पैरेलल है, ऐसा है, क्या हो जाएगा, वो सब देखेंगे. ओके, इसको नोट डाउन करो. सो फ्रेंड्स, जस्ट राइट नाउ वी हैव स्टडीड द फोर्स एक्टिंग ऑन द टू पैरेलल कंडक्टर्स कैरिंग करंट. सो व्हाट वी हैव लर्नड, वी हैव स्टार्टेड विथ टू कंडक्टर्स parallel to each other and I told you that if this is the current I1 and this is I2. अब देखो बेटा ये I1 and I2 they are in the same direction. I1 I2 कैसे है, they are in the same direction. तो बेटा ये है R और हमने क्या सीखा है, F will be mu naught. ओके, कैसे कैसे पढ़ा था हमने, BIL sin theta. तो उसमें B कितना निकला था हमने, mu naught upon 2 pi I upon R, mu naught upon 2 pi I upon R into ये कितना I. तो भी ये बन जाएगा एक का करंट, ये बन जाएगा दूसरे का करंट. तो इसलिए विल डायरेक्टली अप्लाई दैट I1 I2 अपॉन R और L को हमने कितना किया, L को यूनिट बताया. फिर से बता देता हूँ, ये करंट I है, ये डिस्टेंस R है, अल्फा 90 है, बीटा 90, तो कितना आएगा, म्यू नॉट I अपॉन 4 पाई D. अभी कितना आएगा, म्यू नॉट I अपॉन 4 पाई R इंटू साइन अल्फा प्लस साइन बीटा. साइन अल्फा कितना बन जाएगा, साइन 91 बन जाएगा, साइन बीटा बन जाएगा 1 प्लस 1 2 और ये 2 कैंसिल हो जाएगा, ये 2, तो ये कितना बनेगा, म्यू नॉट I अपॉन 2 पाई R. तो इसी को मैंने स्प्लिट करके लिखा है, म्यू नॉट अपॉन 2 पाई I अपॉन R. दैट वॉज अबाउट द मैग्नेटिक फील्ड. सो दैट मैग्नेटिक फील्ड विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर अनदर कंडक्टर. सो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएटेड बाय वन विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएटेड बाय फॉर रिस्पॉन्सिबल फॉर कंडक्टर टू एंड मैग्नेटिक फील्ड क्रिएटेड बाय टू विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर वन. जस्ट नाउ वी हैव study that, I will not repeat that. So F is the force per unit length. क्या हो गया, magnitude. Direction क्या रहेगा, direction ऐसे रहेगा. तो बेटा case one, देखो ठीक से देखो, R इन सेम डिरेक्शन, तो अभी जो केस लिया था वो I1
आइट एंड दिस इज आर। तो अभी क्या हो जाएगा, ठीक से देखो, सेम डायरेक्शन में मैंने क्या लिया था, ये इधर आया था और ये इधर आया था, मतलब दे विल अट्रैक्ट ईच अदर। अभी सोचो, सपोज मैंने ऐसा ले लिया, यहाँ पे ही दूसरा केस करके दिखाता हूँ, अगर मैंने दोनों का सेम डायरेक्शन लेकिन नीचे दिया तो भी क्या हो जाएगा देखते हैं। मेरा करंट I1 नीचे है, I2 भी नीचे, अभी I1 नीचे है तो यहाँ से क्या हो जाएगा, इस पॉइंट पे जो B1 निकालूंगा मैं I1 की वजह से, तो B1 कैसे होगा, B1 विल बी कमिंग आउट, क्योंकि मेरा कंडक्टर कैसे पकड़ रहा हूँ बेटा, अगर मैं कंडक्टर ऐसे पकड़ रहा हूँ तो नीचे पीछे से आके मैग्नेटिक फील्ड इधर आएगा, तो ये B1 बन जाएगा। I2 के लिए भी ये ऐसे, लेकिन यहाँ से वो अंदर जाएगा, तो इस पॉइंट पे B2 जाएगा इन। तो अभी देखो एकदम सिंपल है, I1 मतलब नीचे जा रहा है, अभी नीचे जा रहा है और मैग्नेटिक फील्ड में अंदर है, तो एक वेक्टर ऐसा है और एक वेक्टर ऐसा है पीछे अंदर जाने का, तो मैं कैसे जाऊँगा, ऐसे जाऊँगा तो फिर ऐसे आएगा, मतलब इसका क्या बन जाए, ये बनेगा मेरा, ये बन जाएगा अपना ऐसे बन गया। इसके लिए क्या हो जाएगा, इसके लिए भी, इसके लिए ऐसा है नीचे जा रहा है और फील्ड ऐसा आपकी तरफ है, तो मैं नीचे से ऊपर की तरफ जाऊंगा, तो मेरा फील्ड कहाँ बनेगा, मेरा फोर्स कहाँ बनेगा, यहाँ पर। तो मतलब या तो दोनों भी ऊपर हो सकते हैं या तो दोनों भी नीचे भी हो सकते हैं, या तो ऐसे भी हो सकता है, तो सब केस मैंने आपको दिखाया, अभी कौन से भी केस में जो जो केस आप देख लोगे, ये ऐसे भी हो सकता है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, या ऐसे भी हो सकता है, हर एक केस में फोर्स विल बी अट्रैक्टिव, ये आपको ध्यान में रखना होगा। So if the current is in the same direction, okay, then the conductors will apply the force of attraction on each other. So I can make the case. The case kya ban jayega? If currents are in the same direction, if currents are in the same direction, then both conductors will always attract each other. So either like this, इसमें क्या बन जाएगा, अट्रैक्टिव फोर्स बन जाएगा, ये मेरा आई वन, ये आई टू, एफ वन, एफ टू, या तो करंट ऐसे जा रहा है आई वन आई टू एफ वन एफ टू, या तो मेरा ऐसे भी जा रहा है, नो प्रॉब्लम, आई वन आई टू, ये बन जाएगा एफ वन, बन जाएगा एफ टू, बन गया। सो दिस वॉज द केस for current going in the same direction. अभी देख लेते हैं, if the current is in the opposite direction, तो case 2 ले लेते हैं। case 2 में क्या पढ़ेंगे हम, if the currents are in the opposite direction, what we can do? क्या हो जाएगा बेटा, एक इसको ऊपर लेता हूं I1 और I2 को लेता हूं नीचे, इसके बीच में R रखता हूं, ओके। आई विल सजेस्ट यू टू नोट डाउन दिस, सो आफ्टरवर्ड्स वी विल
लर्न दैट. ओके, इसको नोट डाउन कर लो. हो गया ठीक. सपोज I1 इज इन अपवर्ड डायरेक्शन, तो अब करंट अपवर्ड डायरेक्शन में, तो मतलब मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे इस डायरेक्शन में जाएगा, यहाँ पे डॉट हो जाएगा. तो इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड क्रिएटेड बाय वन P1 विल बी क्रॉस गोइंग इन. वैसे ही इस साइड पे ये, अगर ये करंट अभी ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, तो अभी क्या बन जाएगा, ऐसे मतलब यहाँ से अंदर यहाँ से बाहर, तो यहाँ पे ऐसा यहाँ पे ऐसा, तो इसकी लेफ्ट साइड पे भी क्या बन जाएगा, इसकी लेफ्ट साइड पे भी क्या बन जाएगा, क्रॉस बन जाएगा. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो अभी देखो क्या होता है, यहाँ पे कैसा बनेगा, एल क्रॉस बी, एल ऊपर जा रहा है, बी मेरा अंदर है, तो L ऊपर जा रहा है, B नीचे है, तो L से B तरफ मतलब अंदर मैं ऐसा करूंगा. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? ऐसा मतलब मेरा फोर्स कहाँ गया, लेफ्ट को गया, तो यहाँ पे फोर्स कहाँ जाएगा, यहाँ पे जाएगा. सेम वे यहाँ पे अगर आपने देखा तो L मेरा नीचे है और मैग्नेटिक फील्ड फिर भी अंदर है, L नीचे मैग्नेटिक फील्ड अंदर, तो यहां से ऐसा जाएगा, मतलब ये राइट को जाएगा, कहां जाएगा, राइट को जाएगा. सो दिस विल गो टू द राइट, दैट विल बी माय F2. सो लेफ्ट को मिल गया मेरे को F1, राइट को मिल गया F2. तो इसका व्हाट इज द आउटकम ऑफ दैट विल, इन दिस केस क्या हो जाएगा बेटा, बोथ the conductors will repel each other, both the conductors will repel each other. Are you getting my point? Understood? Okay, so that was all about case 1 and case 2. To ye tha case for parallel, और इसके इससे ज़्यादा और कुछ केस नहीं बन सकता है, बराबर है, बनाना पड़ा तो आपको क्या करना पड़ेगा, और एक ऐड किया, उसका डायरेक्शन देखा, लेकिन आपको लेते समय आपका रिजल्टेंट कैसे बनेगा, बी विल बी ऑलवेज B1 प्लस B2, दो है ना, तो यहाँ पे जो बी ले लोगे इन दोनों की वजह से वो आएगा इसका प्लस इसका, उसका मैग्नीट्यूड भी होगा, उसका डायरेक्शन भी होगा, सो दैट बी विल बी इन मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन. सो इफ यू आर टेकिंग मोर देन टू कंडक्टर्स देन यू हैव टू टेक केयर, तो एक कंडक्टर के लिए बाकी दोनों ने क्या किया है वो देखना पड़ेगा. सपोज मैं ऐसा ले रहा हूँ, आपको करके दिखाता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, एकदम सिंपल सा केस ले लेता हूँ. सपोज ये मेरा 3 कंडक्टर का है, अभी केस तो बन गया, ये ऐसे ही लेता हूं, इंपॉर्टेंट फॉर PS, अगर मैंने 3 कंडक्टर ले लिया, ये लिया, ये लिया मैंने I1, ये लिया I2, ये लिया I3, अभी क्या हो जाएगा, ये है R और ये भी है R, तो देखते हैं क्या होता है, सेपरेटली करते हैं. फॉर वन यहां पे कितना फील्ड मिलेगा आपको, यहां पे आपको 2 फील्ड मिलेगा, एक फील्ड किसकी वजह से, I2 की वजह से. सो I1 विल बी हैविंग 2 फील्ड्स, एक होगा B2 due to I2 और एक बनेगा B3 due to I3. ओके,
बी टू का वैल्यू कितना होगा बेटा? म्यू नॉट अपॉन टू पाई आई अपॉन आर आएगा, ठीक है, नो प्रॉब्लम। लेकिन बी थ्री के लिए अभी डिस्टेंस डबल हो गया है तो मैग्नेटिक फील्ड कम हो जाएगा, इट विल बी म्यू नॉट अपॉन टू पाई आई अपॉन टू आर। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो बी थ्री विल बी लेस देन बी टू। अभी डायरेक्शन देखते हैं, बी थ्री का डायरेक्शन कैसे होगा? करंट ऐसे है, मतलब कमिंग आउट, ये भी करंट ऊपर है, कमिंग आउट। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? सो इन दोनों की वजह से मेरे को बोथ ऑफ बी वन एंड बी टू कैसे मिलेंगे? कमिंग आउट। तो फॉर वन टोटल मैग्नेटिक फील्ड कितना हो जाएगा बेटा? B will be B1 plus B2, वेक्टर सम। तो B1 plus B2 कितना आएगा? B बन जाएगा आपका। हाँ, डिरेक्शन कैसा बन जाएगा? डिरेक्शन विल बी कमिंग आउट, दोनों का भी कमिंग आउट है तो दोनों का भी एडिशन हो जाएगा। और मैग्नीट्यूड कैसे लिखेंगे हम? मैग्नीट्यूड लिखेंगे B इज इक्वल टू, B1 कितना है? म्यू नॉट अपॉन टू पाई I, लेकिन इधर बन जाएगा I2, इधर बन जाएगा I3, I2 upon R plus mu naught upon 2 pi, I3 upon 2R। तो क्या मैं लिख सकता हूँ? B will be mu naught upon 2 pi R, I2 plus I3 by 2। तो ये बन जाएगा मैग्नेटिक फील्ड। इसका लेंथ कितना बन जाएगा? पर यूनिट लेंथ लेना है L cross B। तो L कहाँ है? L तो ऊपर है, तो L क्रॉस B, तो रिजल्टेंट फोर्स कहाँ आएगा? यहाँ आएगा। तो F1 कैसे लिखेंगे? F1 will be I1 into L क्रॉस B, B ये, इसका वैल्यू डाला मैंने, इसको I से मल्टीप्लाई किया तो मेरे को क्या मिल जाएगा? F will be F पर यूनिट लेंथ था, पर यूनिट लेंथ F पर, आपको दिख रहा है बेटा राइट को? थोड़ा सा दिख रहा है? आपको दिख रहा है? ओके, एफ पर यूनिट लेंथ कितना बन जाएगा आपका? ये इसके बाहर जा रहा है, देखता हूं, इधर इधर दिखा दो। एफ पर यूनिट लेंथ कितना हो जाएगा? आई इंटू F1, F1 बोलोगे ना, F1, 1, तो कितना बन जाएगा? I1 into L1 cross B। तो ये जो B है, तो इसको B, B को ये ले लूंगा, L1 तो मेरा पर यूनिट लेंथ बन गया, तो L1 कितना बन जाएगा? 1 बन जाएगा, L1 1 बन जाएगा, तो मेरा क्या बन जाएगा? F1 will be, इसको I1 से खाली मल्टीप्लाई करो, सो म्यू नॉट आई वन अपॉन टू पाई आर इंटू आई टू प्लस आई थ्री बाई टू। तो ये मैंने आपको दिखाने के लिए किया, मतलब इफ यू आर हैविंग, तो ये इसके ऊपर है, इसके ऊपर अलग बनेगा, इसके ऊपर अलग बन गया। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, इफ यू आर हैविंग डिफरेंट डिफरेंट पैरेलल, मोर देन टू पैरेलल कंडक्टर्स, then you can use the regular method to calculate the magnetic field at that point। वैसे भी अगर ऐसे दिया है, करंट जा रहा है, कितना जा रहा है? आई, और ये डिस्टेंस है आर, आई करंट जा रहा है और ये डिस्टेंस है आर। तो आपको क्या करना है? यू हैव टू कैलकुलेट
the force acting on this conductor number 1. This 2, this is called as 3. तो अभी अपोजिट डायरेक्शन मतलब इसकी वजह से क्या हो जाएगा, ये इधर जाएगा F1 2, मतलब ऑन 1 ड्यू टू 2. लेकिन अभी आपको अगर ऐसे दिया है तो ये I की वजह से ये क्या हो जाएगा, यहां पे दिस ड्यू टू दिस I हियर विल बी कमिंग आउट एंड हियर विल बी गोइंग इन. लेकिन नाउ ये डिपेंड करता है आपकी कंडक्टर की लेंथ पे. तो यहाँ पे आपको ऐसे नहीं कर सकते आप, यहाँ से अगर यहाँ जा रहे हो आप मतलब यहाँ से यहाँ, तो ये आपको लेंथ पता करना पड़ेगा, आपको ये लेंथ पता करना पड़ेगा कितना है. और वैसा आपका 3 की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड है वो चेंज हो जाएगा. तो ये जो है ये, सो दिस विल बी नॉट क्रिएटिंग द कॉन्स्टेंट फोर्स. तो अगर मैंने इसको लिख दिया ऐसा तो वो कॉन्स्टेंट फोर्स क्रिएट नहीं कर सकता. तो उसके लिए हम फोर्स बिटवीन टू पैरेलल कंडक्टर्स यूज नहीं कर सकते, उसके लिए अपन को अलग सा कुछ मेथड यूज करना पड़ेगा. तो आपको अलग अलग से कॉन्फिगरेशन देते हैं, कभी कभी आपको ऐसा देते हैं इसमें ऐसा करंट जा रहा है I और इसमें ऐसा करंट जा रहा है I. तो अभी क्या करेंगे, कभी कभी आपको देते हैं ऐसा I, तो अभी ये क्या हो जाएगा, कभी कभी आपको सर्कल देते हैं I बोलते हैं, तो ये क्या कर जाएगा, दिस एवरीथिंग इट हैज सम स्पेशल टेक्निक of solving. So once you will consider the moving charges and magnetism, in that if you are considering the magnetic field due to a conductor and the force acting between two conductors, तो अगर वो parallel है तो हमने जो किया था वो आएगा, अगर वो parallel नहीं है तो आपको वो different methods से आपको calculate करना पड़ेगा. So once we will solve the problems at that time, that type of problem particularly if it will come, then what to do for that, that we will discuss in the in that given session. So agar parallel hai to wo ban jayega, lekin agar parallel nahi hai to wo alag ban jayega. Kyunki agar parallel nahi hai to kya hota hai, main aapko batata hu. अगर पैरेलल नहीं है तो पहले तो सपोज मैं एक सिंपल ये लेता हूँ, पहले तो सपोज ये I1 है ये I2 है, तो पहले तो इसका अपन को लेंथ लेना पड़ेगा. और एकदम सिंपल है ये, आपको मैं करके दिखाता हूँ, इसके बाद हम रुकते हैं. ऐसा आपको दिया है, और ये आपका दूसरा कंडक्टर है, ओके. एंड आई वॉन्ट टू कैलक्यूलेट फोर्स ऑन टू ड्यू टू 1. सपोज ये अपना फाइनाइट है कंडक्टर, कौन सा है, फाइनाइट है, तो इसका लेंथ मैंने एल ले लिया, इसका भी सपोज लेंथ L है, तो ये केस क्या बन गया, ये केस बन गया फाइनाइट का. तो अगर ये L है ये L है तो ये आप अल्फा निकाल सकते हो, कितना मिलेगा आपको, या आइसोसेलेस ट्रायंगल मिलेगा. तो अल्फा तो आपका नॉन जीरो नॉन 90 होगा, बीटा जो आप बोल रहे हो बीटा विल बी जीरो फॉर दिस. तो अगर इसका बीटा जीरो है तो अल्फा कितना मिलेगा, ये अल्फा ये भी अल्फा हो जाएगा, तो ये एल है एल है, तो आई थिंक 45 45 90 बन जाएगा, तो ये बन जाएगा अल्फा विल बी 45, दिस विल बी आल्सो
45. तो मैग्नेटिक फील्ड लेते समय और बीटा कितना बन जाएगा? जीरो. इसका ड्यू टू दिस. लेकिन कहाँ पे? यहाँ पे. बराबर. सो एट, तो इसको बोलता हूँ एक्स और इसको बोलता हूँ ओ. एट एक्स अल्फा कितना बनेगा? अल्फा विल बी 45, बीटा विल बी 45 एंड डी विल बी इक्वल टू एल. डी विल बी इक्वल टू एल. तो एट एक्स कितना बनेगा? बी विल बी, बी एट एक्स विल बी म्यू नॉट अपॉन 4 पाई. सॉरी नॉट 4 पाई, हाँ ठीक है 4 पाई आई 1 अपॉन एल इंटू साइन 45 प्लस 0. साइन 45 कितना था? 1/√2. तो bx का मैक्सिमम इधर का वैल्यू कितना आ जाएगा? म्यू नॉट अपॉन 4 पाई आई 1 अपॉन एल इंटू 1/√2. ये बन गया मेरा. इसकी वजह से यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड. लेकिन बट दिस विल नॉट बी सेम एट ऑल पॉइंट्स. तो ये आपका सेम नहीं हो सकता. अगर मैं यहाँ पे ले लूँ तो वहाँ पे कितना हो जाएगा? L नहीं हो जाएगा, L/2 बन जाएगा. एंगल फिर भी आपका चेंज होते जाएगा. तो जैसे जैसे आप नज़दीक जाते जाओगे कंडक्टर के तो वो आपका एंगल चेंज होते जाएगा. डिपेंडिंग ऑन दैट एंगल योर साइन विल चेंज. तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ये इधर का वैल्यू हुआ. अभी इसको करके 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 मैं यहाँ लिया तो बीटा तो जीरो है. अल्फा कितना बनेगा? ये है ना अल्फा. ये ऐसे किया तो अल्फा बढ़ जाएगा. तो अल्फा बन जाएगा, ये अल्फा ऐसा है ना. ये अगर मैं इसको ले लूँ ऐसा तो ये कम हो जाएगा, ये बढ़ जाएगा. अल्फा बन जाएगा 90. अल्फा विल बिकम 90. तो साइन अल्फा 1 बन जाएगा. लेकिन वहाँ पे फोर्स कितना है? फोर्स में सॉरी एल कितना? एल जीरो बन जाएगा. मतलब ऑन द कंडक्टर इफ विल डू देन दैट विल बी वंस अगेन जो हमने लिखा था ना म्यू नॉट अपॉन 2 पाई आर वगैरह वो. लेकिन एट द सेंटर कितना बनेगा? वो फिर से जीरो बनेगा. तो जीरो से तो इंटीग्रेट करना पड़ेगा जीरो से बी एक्स तक और वो आपको देखना पड़ेगा. और उसके चलते जो आपको फोर्स मिलेगा यहाँ इसके ऊपर वो अलग अलग सा मिलेगा. तो यहाँ पे जैसे जाओगे तो मैं दिखा सकता हूँ आपको. तो अगर बी, हाँ तो फिर लेते हैं बी का डायरेक्शन कैसे होगा. ऑफ कोर्स सब जगह बी का डायरेक्शन कैसे आएगा? ऐसे आएगा. डायरेक्शन विल बी सेम. तो ऐसे अगर देखोगे इसको तो दिखाने के लिए ऐसा हो जाएगा. यहाँ पे एकदम छोटा फोर्स, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा करते करते मतलब अंदर जा रहा है, गोइंग इन. ऐसे दिखाता हूँ सब. तो अगर मैग्नेटिक फील्ड एक मिनट नहीं अंदर नहीं आएगा. एल इधर है और बी इधर है. हाँ तो मेरा कैसे दिखेगा? तो मेरा फोर्स दिखेगा यहाँ पे जीरो और यहाँ पे मैक्सिमम. और ये ऐसा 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 जीरो से मैक्सिमम में बनता जाएगा. मतलब यहाँ पे ऐसा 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 ऐसा. सो वैसे ही कंडक्टर मुड़ जाएगा. सो दिस आर द टेक्निक्स विथ विच विल बी एबल टू कैलकुलेट. डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स आर देयर. लेकिन वो जैसे जैसे आपको आपका प्रॉब्लम आएगा उसके हिसाब से वो हम उसका करेंगे. ये आपको कॉम्पिटिटिव में आता है. कॉम्पिटिटिव के लिए इसके जैसे क्वेश्चन आपको आ सकते हैं. तो अगर आपको कोई ऐसा क्वेश्चन मिल गया, इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं आता है, ये तो मैंने ऐसा ही आपको जनरल केस बताया, इतना कॉम्प्लिकेशंस नहीं होता है, वो आपको दे देते हैं. लेकिन आपको स्क्वायर आता है, आपको सर्कल आता है, सर्कल के लिए स्क्वायर के लिए मैं आपको अलग चीज़ बताऊंगा. इंटीग्रेशन यूज़ करते हैं. वहाँ अगर इंटीग्रेट किया तो एक जगह क्या होता है, अगर स्क्वायर दिया तो अगर वो क्लॉक वाइज है और एंटी क्लॉक वाइज है डिपेंडिंग ऑन, एक तो वो क्या बोलते हैं उसको बड़ा हो जाता है नहीं तो श्रिंक हो जाता है. कोई भी हो, आपका सर्कल हो, स्क्वायर हो, रेक्टेंगल हो, कोई भी क्लोज लूप अगर है, अगर कोई भी क्लोज लूप है तो वो श्रिंक, आइदर श्रिंक या
फ्लैटेंड हो जाता है. सो दैट दैट इज़ वन ऑफ द टेक्निक दैट वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट लेक्चर. सो टूडे वी हैव स्टडीड एवरीथिंग अबाउट द एम्पियर सर्किट एंड लॉ, इट्स यूजेस एप्लीकेशन. सोलेनॉइड को यूज़ किया हमने, सोलेनॉइड के बाद बाकी भी उसका यूज़ देखा, बाद में हमने देखा फोर्स बिटवीन द टू पैरेलल कंडक्टर्स. तो कल के लिए हम आएंगे टोरॉइड लेके, टोरॉइड के बाद में हम साइक्लोट्रॉन करेंगे, उसके बाद में हम चालू करेंगे प्रॉब्लम सॉल्विंग. सो थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग माई लेक्चर. और एक बात है, आपको जो जो कुछ मैंने ये दिया है शीट्स, अभी ज़्यादा नहीं दिया है, लेकिन वो जो कुछ दिया है उसमें से क्वेश्चंस यू हैव टू ट्राई टू सॉल्व द क्वेश्चंस ऑन योर ओन. आपको भी अगर कोई क्वेश्चन मिल रहा है तो मेरे को वो भेजो, और एट द टाइम ऑफ डाउट सेशन ऑल्सो यू मे आस्क. ओके, सो टुडे वी शैल स्टॉप. थैंक्स अ लॉट, हैप्पी लर्निंग, बाय.